Honorable Speaker, sir, I rise to move that an address be presented to the Honorable President in the following terms. That the members of the Lok Sabha assembled in this session are deeply grateful to the President for the address which he has been pleased to deliver to both houses of Parliament assembled together on June 20, 2019. Mani Sadashi Hina Gaviji Bashan Kari Mani. Honorable Speaker, sir, it's a great honor for me to rise here to open the most important discussion at the beginning of the first session of the 17th Lok Sabha. I am grateful to Honorable Speaker for giving me this opportunity. I also take this opportunity to offer my heartfelt gratitude to our beloved and most revered Prime Minister Sri Narendra Modi ji for giving me this rarest opportunity to speak on this presidential address as becoming a first timer. My special thanks are also to the people who sent me to this August House. We have assembled here as members of the 17th Lok Sabha. This 17th Lok Sabha is unique in many respects. And sir, in the year 2022, we are going to celebrate the 75th year of New India. An India which would be clean and green, healthy and wealthy, where everybody would have access to a house and a toilet, where the farmers' income would have doubled, where the youth of India would have ample opportunities to express their abilities and to fulfill their dreams, where the women would have free access to, women would feel secure to pursue their career and interest and live a life with dignity and honor. It would be an India free from terrorism, communalism, casteism, corruption, nepotism, starvation and exploitation. Sir, I offer my heartfelt gratitude to all the members. Sir, this is the vision of our leader, Sri Narendra Modi ji, on which this election was fought and won. Speaker, sir, this August House has been shaping the destiny of our nation and contributing significantly to the rebuilding of the nation. I am deeply conscious of the fact that I am a part of this house, the sacred temple of the largest democracy of the world, which was adorned by great luminaries like Pandit Nehru, Dr. Shyama Prasad Mukherjee, Maulana Azad, Lal Bahadur Shastri, K.M. Munshi, Atal Bihari Vajpayee and many others. By inducting into the Union Council of Ministers an ordinary person like me, the Honorable Prime Minister has not only humbled me, but has actually shown to the world that this government truly represents the poor, the downtrodden, the marginalized sections of the society. Swami Vivekananda used to say, no amount of politics would be available until the masses of India are once more well-fed, well-educated and well-cared for. I am conscious of my role as a member of this August House. I would like to believe that the great dome of this house reflects the strength, the power, the majesty, the vigor of our democracy. It reflects ambition to soar high and to mirror the hopes and aspirations of our people. All of us representing the people of our country here under this dome will collectively endeavor to translate the vox populi, voice of the people. I have been in public life for the last 35 years as a social worker. For me, politics was never an instrument for enjoyment. It was a noble means to serve the people, the poor, the afflicted, the oppressed and the downtrodden. As Swami Vivekananda and Sri Ramakrishna told, serve jiva in siva. Its soul is potentially divine, says Swami Vivekananda. The goal is to manifest this divinity within by controlling nature external and internal. Do this either by work or worship or psychic control or philosophy and be free. This is the whole of religion, doctrines or dogmas, or rituals or books, or temples or forms, or but secondary details. Sir, I have worked in the highly underdeveloped region of North Odisha in Nilgiri, where I grew up as a child, hearing stories from my very infancy about Sardar Patel, by whose clarion call, Nilgiri became the first state to be merged in the Union of India. And the war vessel was named IS Nilgiri. Sir, the Sardar united our nation, and I am confident that my Sardar, our Prime Minister, who has relentlessly worked day and night to serve 130 crore of our sisters and brothers to take development to the last man at the bottom of the pyramid, will help take India to new heights. Sir, I was born in a humble family with modest means. I had the opportunity to become two-term MLA in Odisha Legislative Assembly. During the course of my public life, I could have made fortunes. However, I choose to stay with my roots, with my people who are poor and deprived,
I choose to serve them with dedication and commitment because I had before me the role model of the great Swami Vivekananda, one Narendra in his bio, and another Narendra, my Prime Minister, Sri Narendra Modi, who himself comes from a humble background and has seen, experienced and lived poverty. I am proud that a modest Chaiwala, sir, why so much of intolerance? Please. I am proud that a modest Chaiwala became the Prime Minister. Please, Manish Sadashi, please. An ordinary man like me, Manish Sadashi, to serve the nation as a member of this August House and as a minister. Sir, I take this opportunity to thank the people of Odisha and the people of India who have contributed to the fantastic electoral performance. My state is rich in mineral resources. People of my state are peace-loving and hardworking. Manish Sadashi, please. Please, Manish Sadashi. Now this has been translated into action by our Narendra Modi. Sir, we have never heard of skill development in the 10 years of UPA rule, in the 55 years of Congress rule. We have never dreamt of skill development. The necessity was not felt. Now Narendra Modi introduced skill development and our human resources have Sir, if you crush a piece of stone, it will be worth 300 rupees. If you carve an image, it will be 55,000 rupees. This is value addition. This is industry. Sir, Odisha is home to many finest literary minds, sculptors, dancers and sportspersons. It was in Odisha that Gandhiji's foot soldier fought the imperial might of the British with death-defying non-violent valor. This is the land which gave birth to Netaji Subhas, to Veer Surendra Sai, to Bakshi Jagabandhu, Odisha had emerged as a subcontinental social religious center from century to century through faiths such as Buddhism, Jainism, Saivism, Shaktism and Vaishnavism. It was Adi Shankaracharya who chose Puri as the seat of one of the four dhamas under the benign gaze of the Lord of the Universe, Sri Jagannath. Odisha was also Chaitanya Mahaprabhu's Lila Kshetra. The presence of several religious gave Odisha its liberal pluralistic character. The liberal world outlook of Odias has been beautifully composed by Pandit Gopabandhu Das. Mo prana prema dhare bhasiba dhara jagat heu moro prema pasara. He further says, Misu moro deho edesa matire desa basi chali jantu pitire desaro surajya pathe jete gada puru tahi padi moro mang sahada. Speaker sir, this speech of our Honorable President, sir, is a unique speech. This is a historical document. It is full of conviction and commitment. It is full of confidence and cooperation. Sir, this is a historical document which proves our achievements and our future roadmaps, our vision. As I stand here, my mind goes back to those days of UPA misrule, which was synonymous with governance failures. Sir, policy paralysis is a new normal of the time. Scams after scams. 2G, 3G, Adarsh Housing, Commonwealth Games, sir, to name only a few, have passage, my brother, to name only a few, had eaten into the very vitals of the nation, and the rendering the governance system hollow and dysfunctional. The then political leadership was often referred to as accidental prime minister, remained a mute spectator, looking at the verdict of his boss. Sir, in a desperate attempt, a new concept of presumptive loss was advocated by a learned minister of the time to dilute the magnitude of loss of public property. The first family of the Congress also closed its eyes to the unpleasant optics of ministers in the then government. Please come down. आपको भी अपनी बात को कहने का मौका मिलेगा मानिस सदस्य से और प्लीज मानिस सदस्य सर मैं निवेदन करता हूँ विज्ञान मानिस सदस्य सत्ता के द्वारा हम बेईमान को ईमानदार नहीं बना सकते मानिस सदस्य सुतोई को देशभक्त नहीं बना सकते भ्रष्टाचारी को प्लीज मानिस सदस्य प्लीज मानिस सदस्य सर प्लीज मानिस सदस्य प्लीज नरेंद्र मोदी नो पॉइंट ऑफ ऑर्डर प्लीज
ऑल्सो गेट्स टू प्लीज सर क्या था हमारे विदेश की अवस्था क्या था नो सर नो नो महिला को शौचालय के लिए आपको अपनी बात कहने का मौका मिलेगा नो चेक करना पड़ता था आपको अपनी बात कहने का मौका मिलेगा मान्य सदस्य प्लीज प्लीज मान्य सदस्य प्लीज आपको अपनी बात कहने का मौका मिलेगा आप अपनी बात कहिए उस समय प्लीज मान्य सदस्य प्लीज प्लीज नो नो माननीय सदस्य कोई व्यवस्था का प्रश्न नहीं है राष्ट्रपति अभिभाषण में कोई व्यवस्था का प्रश्न नहीं है माननीय सदस्य प्लीज बैठिए माननीय सदस्य प्लीज माननीय सदस्य माननीय सदस्य माननीय सदस्य नो माननीय सदस्य आपको अपनी बात को कहने का मौका मिलेगा आपको अपनी बात कहने का मौका मिलेगा माननीय सदस्य आपके बाद आपको कहने का मौका मिलेगा नो नो माननीय सदस्य नो प्लीज माय सीट पे प्लीज सीट पे माननीय सदस्य पीपल सी नरेंद्र मोदी एरिया ऑफ लाइट माननीय सदस्य प्लीज प्लीज बीजेपी इन टू प्लीज माननीय सदस्य प्लीज प्लीज आर द थिंग प्लीज माननीय सदस्य प्लीज एंड मोर देन पीडीकेट प्लीज आपको अपनी बात कहने का मौका मिलेगा माननीय सदस्य स्पीकर सर वी आर ग्रेटफुल टू द कांग्रेस पार्टी वी आर ग्रेटफुल टू यू आई एम बिकमिंग ग्रेटफुल टू यू माननीय सदस्य आपको अपनी बात कहने का मौका मिलेगा वी आर ग्रेटफुल टू द कांग्रेस पार्टी फॉर मेकिंग अस एवर ऑफ द वैल्यू ऑफ स्ट्रांग लीडरशिप Was there any leadership in those days? माननीय सदस्य आपको अपनी बात को कहने का मौका मिलेगा नरेंद्र मोदी वी आर ग्रेटफुल टू द कांग्रेस टू मेक अस एवर दैट पीपल प्लीज माननीय सदस्य आप उनको बोलने दे आपका पॉइंट ऑफ ऑर्डर व्यवस्था का सवाल बाद में जवाब देंगे माननीय सदस्य उनका पैतृक जमींदारी नहीं है वी आर ग्रेटफुल टू द कांग्रेस आप भी बोल सकते माननीय सदस्य आप भी बोल रहे हैं दोस्त को इंटेलिजेंट आप माननीय सदस्य प्लीज प्लीज वी आर ग्रेटफुल टू द कांग्रेस प्लीज टू मेक अस बीजेपी पॉलिटिक्स एंड अपीजमेंट पॉलिटिक्स हैज इट्स एक्सपायरी पीरियड एक्सपायरी डेट ओनली डेवलपमेंट एजेंडा माननीय एजेंडा आपको अपनी बात कहने का मौका मिलेगा सर ऑल पीपल कैन बी सीटेड फॉर सम टाइम सम पीपल कैन बी सीटेड फॉर ऑल टाइम ऑल पीपल कैन नेवर बी सीटेड फॉर ऑल टाइम हाँ आपको मौका मिलेगा इन द रन अप आपको पूरा मौका मिलेगा अपनी बात को कहने का द कंट्री वॉज आपके माननीय सदस्य जो भी मिलेंगे उनको मौका मिलेगा अपनी बात कहने का प्लीज लेवलिंग ने प्लीज माननीय एज एंटी दलित एंटी पोअर एंटीएससी एंटी फार्मर एंटी वुमेन एंटी माइनॉरिटी सर सब फेवरिंग क्रोनिक कैपिटलिस्ट एंड पुशिंग इंडिया इंटू इकोनॉमिक डिस्ट्रेस इश्यूज कंसर्निंग अनएम्प्लॉयमेंट एग्रारियन डिस्ट्रेस टेररिज्म एंड वुमेन सेफ्टी वर स्पाइटफुली रेस्ट टू शो द गवर्नमेंट इन फोर लाइट फिंगर्स रेज एट द गवर्नमेंट ऑन बेसलेस एलिगेशन ऑफ causing distress to people through demonetization, implementation of GST, or stifling freedom of speech, or promoting hatred and intolerance in the society, or diluting the autonomy of universities and institutions, and the Rafael issue. All this came out to a nut. An all-out effort was made to portray a negative image of a popular government in the eyes of the public so that a popular government is discredited by the sinister campaign of a few vested interest politicians. But Narendra Modi remained firm, undisturbed, calm, and went ahead with his noble mission of raising India to its new heights. Sir, in our Shastra Ji said, Nindantu Niti Nipuna Yadivastuvantu Lakshmihi Samavisudu Gacchatuva Yathestam Adivava Marnamastu Yugantareva Nyayat Patah Pravichalanti Padam Nathirah. Sir, truth came out victorious. Satyameva Jayate Nanandutram Satyena Pantha Abhitato Devayanam. Truth is paramount and The sun of truth can never be covered by the black cloud of untruth all the time. Sir, all the efforts of the opposition to deceive people through false propaganda came to a naught when the people of India exercised their democratic choice once again in favor of Sri Narendra Modi and his majestic leadership. Sir, the electoral pundits were proved wrong. Their electoral calculus collapsed and traditional ways of looking at electoral politics from the prism of caste and community suffered irreversible changes. They have consciously voted in favor of BJP, which is committed to development and national security. People have voted for a party which does what it says and which says which it could do. There is no difference between the words and deeds. Our journey from 2014 to 2019 reaffirmed our commitment.
और प्रधानमंत्री टोल्ड एट द बिगिनिंग मेरी सरकार गरीबों को समर्पित है। मैं प्रधानमंत्री नहीं हूं, देश का प्रधान सेवक हूं। इसको उन्होंने पालन करके दिखाया। रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। भारत की जनता ने 2014 में एक मैंडेट दिया था, जिसको प्रधानमंत्री जी ने कहा था यह मैंडेट ये सरकार देश की गरीब महिला युवा पिछड़े दलित आदिवासियों के लिए समर्पित रहेगा। और हमने इसको उसकी एक लाइन की फिलॉसफी बनाई, सबका साथ सबका विकास। सर, बहुतों ने गरीबों के बारे में बहुत भाषण दिया, बहुतों ने बहुत योजना बनाई थी, सबने अच्छी भावना से बनाई होगी, यह मैं डिस्प्यूट नहीं करता हूं। परंतु नरेंद्र मोदी ने इसको क्रियान्वित किया और मैं पूरा विश्वास के साथ कहता हूं कि जनता का विश्वास को जिन्होंने तोड़ा था, वे आज सहन नहीं कर पाते हैं नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता। सर, इसमें तो गर्व करना चाहिए। एक प्रधानमंत्री कभी देखा है इतिहास में? बच्चों के साथ परीक्षा पे चर्चा में कैसे परीक्षा दिया जाए? आज लाखों बच्चे आत्महत्या कर रहे हैं, उनको समझाते हैं। एक प्रधानमंत्री महिलाओं के साथ वार्ता करते हैं। सर, कभी देखा है मन की बात में? सर, इसमें तो गर्व करना चाहिए। सर, ये उसी नीति पर आधारित है, वेदांत का ये सामान्य प्रिंसिपल, जिसको आधार बनाते हमें एक शाश्वत मृत्युंजयी जीवन धारा दिया है पंडित दीनदयाल उपाध्याय ने। ये उसी शाश्वत जीवन धारा के ऊपर नरेंद्र मोदी का विचार आ रहा है। सर, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, इसका प्रतिफलन सबका साथ सबका विकास में हुआ है। सर, ये ईश्वर सर्वभूतानम हृदय सर जीर्ण तिष्ठति भगवद गीता का ये वाणी का ये राजनीति में रूपान्वित होता है। नरेंद्र मोदी को इसका क्रेडिट देना चाहिए। सर, मैंने देखा, मैंने सुना 1971 वार में वो श्रीमती इंदिरा गांधी को प्रशंसा करते हुए हमारे अटल बिहारी वाजपेयी ने कुछ शब्दों को बाकी नहीं रखा था। सर, अपोजिशन का भी ये रोल होता है, कुछ अच्छा चीजों को तो प्रशंसा करना चाहिए, उनको देवी दुर्गा बताए थे। सर, सर नरेंद्र मोदी का ये कर्तव्य को प्रशंसा करने में इतना हिचकिचाहट क्यों? सर, ईशावास्यम इदम सर्वम यत्किंचम जगत्याम जगत, उपनिषदों ने बताया है। सर, इसको तो हमको प्रशंसा करना चाहिए। उड़िया में कहते हैं जगन्नाथ दास भागवत में, सकल घटे नारायण बसंती अनादि कारण। सर, जो प्रधानमंत्री ने 2014 में किया था, और तब भी उन्होंने कहा था कि मैं 5 साल में हिसाब देने आऊंगा। सर, 5 साल नहीं, इस भारत की राजनीति का पहला घटना है इतिहास में अनप्रेसिडेंटेड। प्रधानमंत्री हर साल देश का भिन्न भिन्न भागों में जाकर के उनका अकाउंटेबिलिटी को प्रमाणित किया है। ऐसा कभी किया था कांग्रेस के प्रधानमंत्री ने, बाकी कोई प्रधानमंत्री ने? सर, जनता का सेवक बताया और सेवक मालिक को हिसाब देगा, इसको पूर्णतः अक्षर सर पालन किया है नरेंद्र मोदी। सर, 5 साल परफॉर्मेंस के ऊपर सर मैं बताता हूं। सर, ये पहली सरकार है जो स्वाधीनता के लहर में सरकार आया था, अलग बात है, लेकिन ये पहली सरकार है जो प्रो इनकम्बेंट सरकार है। 5 साल में कामों का हिसाब दिया और परफॉर्मेंस के आधार पर निर्वाचित हुआ, एब्सोल्यूट बजट लेकर के निर्वाचित हुआ। वी आर ग्रेटफुल द पीपल फॉर रिपोजिंग कॉन्फिडेंस इन अस। पिछले 5 सालों में देश की जनता ने, देश के गरीबों ने एक नरेंद्र मोदी एक्सपेरिमेंट किया था। आज हमें जिम्मेदारी के साथ ये कहने में कोई हिचकिचाहट नहीं है कि एक्सपेरिमेंट सफल हुआ है। हमने कभी नारा नहीं लगाया था बीजेपी की ओर से या एनडीए की ओर से, देश की जनता ने नारा लगाया अब की बार 300 पार, और यह सफल हुआ। फिर एक बार मोदी सरकार। सर, जो मिलावटी हुआ था, इस एक्सपेरिमेंट का क्या परिणाम हुआ है? सर, देश की जनता ने कोई मिलावट को स्वीकार नहीं किया, ये असल माल चाह। देश की जनता ने इसको करके दिखाया। इतने धूप में, इतना विपरीत परिस्थितियों में लोगों ने आकर दिन भर लाइन में खड़ा रह करके वोट दिया और सारा दुष्प्रचार को खत्म कर दिया। इसलिए भारत के जागरूक मतदाताओं का अभिनंदन करता हूं। सर, दिस वॉज एन अमेजिंग इलेक्शन, दिस वॉज वेरी यूनिक इलेक्शन, पर पीपल न्यू द रिजल्ट बिफोर द रिजल्ट केम आउट। सर, दिस इज द यूनिकनेस ऑफ दिस। सर, सर आप जानते हैं आज क्या हुआ रिजल्ट? बीजेपी अकेला 303, एनडीए को 353। इन दिनों में इतना बड़ा मैंडेट कोई एक सरकार के लिए यह बहुत बड़ी उपलब्धि है। लोकसभा चुनाव में हमारी अप्रत्याशित जीत, विशेषकर उत्तर पूर्व बंगाल और उड़ीसा के जीत से नरेंद्र मोदी के ऊपर देश की जनता का विश्वास, राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अमित शाह जी के कुशल रणनीति और कार्यकर्ताओं के अथक प्रयास से संभव हुआ। ठीक है साहब, मैं नजर डालता हूं न केवल कश्मीर से विंध्य तक, सर कश्मीर से कन्याकुमारी तक, हिमालय से कन्याकुमारी तक, और अटक से कटक तक, सौराष्ट्र से ब्रह्मपुत्र तक। सर, मैं देखता हूं सर्वत्र ही
नरेंद्र मोदी का लहर चलता है और जनता ने उनके ऊपर विश्वास किया। सर, पश्चिम से लेकर पूरब तक और पूरब से पश्चिम तक, उत्तर से दक्षिण तक हम क्या देखते हैं? देखते हैं नरेंद्र मोदी का प्रभाव। मैं स्वयं पूर्व से आता हूं, नॉर्थ ईस्ट बीजेपी, सर नॉर्थ ईस्ट, उड़ीसा, बंगाल, सर्वत्र जो गैर परंपरागत इलाका था इससे मैं आता हूं। इस इलाके ने, जिसमें देश के गरीब लोग रहते हैं, जो देश का सबसे पिछड़ा इलाका है, इस इलाके ने भी नरेंद्र मोदी के साथ क्यों दिया? इसका नाम है एस्पिरेशन, एस्पिरेशन फॉर डेवलपमेंट, फॉर नेशनल ग्लोरी, जिसके लिए युवाओं ने वोट दिया। जनता अब इस मूड में है कि भारत को आगे बढ़ना है, भारत को आगे ले जाने के लिए अपना पार्टी लाइन क्रॉस करके भी, तोड़ करके भी वोट देने को आगे आ गया। इंडिया विल कंकर द वर्ल्ड नॉट विद द पावर ऑफ द प्लेस बट विद द पावर ऑफ द स्पिरिट, स्वामी जी ने बताया। इसको नरेंद्र मोदी ही साकार करते हैं। सर, प्रधानमंत्री कहते हैं 125 करोड़ देशवासी एक एक कदम आगे चलेंगे, तो देश 125 करोड़ कदम आगे चल जाएगा। मेरे याद है एक स्कूल में मैं ये परीक्षा पे चर्चा का व्यवस्था किया था। एक बालिका ने नरेंद्र मोदी जी को प्रश्न पूछा, आप इतना परिश्रम करते हैं, थक क्यों नहीं जाते हैं? उन्होंने तत्काल बताया, क्योंकि 125 करोड़ देशवासियों को मैं अपना परिवार मानता हूं। सर, इतना बड़ा दिल, ये हृदय को आप प्रशंसा नहीं करेंगे, हृदय से आदर नहीं करेंगे? मैं समझता हूं कि आप पार्लियामेंट में विरोध कर रहे होंगे, लेकिन अंदर ही अंदर प्रशंसा कर रहे होंगे। सर, सरकार चलाने का एक यूनिक तरीका मैंने निर्माण किया, विकसित किया। ये तरीका क्या है? सर, जनभागीदारी। महात्मा गांधी बोल रहे थे, इस देश में करोड़ों लोगों को कैसे सुखी बनाना चाहिए, नॉट मास प्रोडक्शन बट प्रोडक्शन विद मासेस। करोड़ों आदमियों का सुखी बनाने के लिए हमें कुछ त्याग करना होगा। सर, नरेंद्र मोदी ने जनभागीदारी का, भगवत गीता में ये कोऑपरेशन का, गणतंत्र का एक सूत्र भगवान श्री कृष्ण ने बताया, परस्परं भावयन्तः श्रेयः परमो आप्स्यत। परस्पर श्रेय भावना, यही प्रधानमंत्री का विशेषत्व है, जन भागीदारी। उन्होंने जनता को विश्वास में लिया और हर योजना का हिस्सा बनाया। अब देखेंगे प्रधानमंत्री जितना योजना बनाया, इसका मूल उद्देश्य है जनता का भागीदारी। वी कैन नॉट डिक्टेट द फेट ऑफ द मासेस, वी आर नॉट द लॉर्ड गॉड, वी हैव टू इन्वॉल्व देम। सर, ये पहले कांग्रेसी शासन में या बाकी शासन में नहीं हुआ था। उन्होंने जनता का विश्वास लिया और हर योजना का हिस्सा बनाया, जनता को एहसास दिलाया कि सरकार उन पर विश्वास करती है। सर, पूर्व में सर्टिफिकेट को अटेस्ट करने के लिए बच्चों कितना हैरान होते थे, सर कितना कष्ट उठाते, गजेटेड अफसर पर कुछ जाकर के लाइन लगाते हुए कितना परिश्रम करना पड़ता था, अपमानित होना पड़ता था। लेकिन प्रधानमंत्री ने कहा कि भाई, मेरे देश के सामान्य लोगों पर भी विश्वास करो, अब सेल्फ सर्टिफिकेशन से प्रमाणित की जाएगी। सर, ऋग्वेद में बताया गया ये मानव समाज की उन्नति का मंत्र क्या है, देवता ने कैसे उन्नति किया, उसका सूत्र बताएगा। संगच्छ ध्वं संग वदत ध्वं संगवो मनांसि जानताम देवा भागम यथा पूर्वे समझाना न उपास। समान मंत्र समिति समानी समान मन साचित्तमेशम समान मंत्र अभिमंत्र ये वो समान है न वो हविषा जो समानी वो आकृति समान हृदयानी वो समान वस्तु वो मनो यथा वह सुशास। बीट अपोजिशन, बीट गवर्नमेंट, बीट पब्लिक, बीट पोलिटिकल नॉन पोलिटिकल, हमको एक मन होकर के चलना चाहिए। हमारा आचार विचार उच्चार समान होना चाहिए, यही प्रोग्रेस का मूल मंत्र है और इसको कार्यान्वित किया है हमारे प्रधानमंत्री। सर मैं आश्चर्य हो गया, मेरे गांव का जमुना मनी एक वनवासी महिला जिन्होंने कुछ काम किया मलेरिया को इराडिकेट करने के लिए, एक आशा कर्मी, उनको ढूंढ निकाले हमारे प्रधानमंत्री ने, अलदरनाथ को ढूंढ निकाला। भारत के कई गांव में छिपे हुए ये अवलुप्त तो प्रतिभा को सामने ला करके प्रधानमंत्री इनको जिसे समादर किया है, सर ये अनप्रेसिडेंट है। इसके लिए क्या उनको वंदना नहीं करेंगे? आपके इलाके में भी तो होगा। सर, कौन जानता था प्रकाश राव को, जो चाय बेचकर गरीब बच्चों को पढ़ाता था, उनको नरेंद्र मोदी ने आविष्कार कर दिया। सर, हमें तो कृतज्ञ रहना चाहिए, कृतज्ञ राष्ट्र का भावपूर्ण श्रद्धांजलि देना चाहिए। हमने जो कहा वो किया, लोगों ने बहुत कहा एंटी मुस्लिम है, लोगों ने बहुत डराया कि फलाना ये हो जाएगा, लेकिन मैंडेट जिस ढंग से आया ये पता चलता है समाज ने समरसता के लिए वोट दिया, एकात्मता के लिए वोट दिया, पार्टीजन पॉलिटिक्स के नहीं, कम्युनल पॉलिटिक्स के लिए नहीं दिया। समाज का हर वर्ग ने प्रधानमंत्री को वोट दिया, आशीर्वाद भी दिया। सो दिस टाइम आवर स्लोगन बिकेम सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास। प्रधानमंत्री ने सबका विश्वास जीत लिया, इसलिए हमें गर्व है। सर, समाज के हर वर्ग ने प्रधानमंत्री को आशीर्वाद दिया। आंकड़े बताते हैं क्या है। सर, एन एनालिसिस ऑफ द रिजर्व सीट शोज दैट द पार्टी हैज वन 77 ऑफ 131 सीट्स
sir, in 2019 versus 67 in 2014. Sir, out of the total 84 SC seats, BJP won 40 in 2019. BJP won 40 in 2014. Out of the total 47 ST seats, BJP won 31 in 2019. BJP won 27 in 2014. 78 women members in 2019 versus 68 women members. And so anti-Dalit, anti-SC, anti-women slogan went nowhere. Puro, sir, aaj chunav ka parinam aashcharyajanak hai. Sir, ek pradhan mantri, puro pradhan mantri haar gaye. Main naam nahi leta hoon, 12 mukhya mantri haar gaye. Sir, kya? Kiska parinam? Bol lete Narendra Modi ka craze nahi, kuch nahi. Craze Narendra Modi ka hai, kyunki wo Bharat Mata ki sakshat महान सेवक के रूप में प्रतिभात हुए, उनका कोई स्वार्थ नहीं है। सर, इतना विरोध क्यों करते हैं? सर, ये सामंतियों को हराया लोगों ने, सामंतियों को हराया। क्यों? चाय बेचने वालों का बेटा दोबारा प्रधानमंत्री हो गया, बर्तन मांजने वालों का बेटा दोबारा प्रधानमंत्री हो गया, इसलिए इतना इंटॉलरेंस, इसलिए इतना असहिष्णुता। सर, क्या आप नहीं चाहते हैं कि गरीबों का प्रतिनिधि कभी प्रधानमंत्री बने? सिर्फ जमींदारों का, राजाओं का, साजदों का प्रतिनिधि बनेंगे? लोग आज डायनेस्टिक एंटरटेनमेंट का पसंद नहीं करते हैं, अब भी समझ नहीं पाते हो भाई साहब? मैं बोलना चाहता हूं, अब तो समझो। सर, इंटॉलरेंस पर भाषण देने वाले को भारत की जनता ने तो कड़ा उत्तर दे दिया। ये लड़ाई भारत की जनता ने लड़ी प्रजातंत्र के द्वारा, संवैधानिक प्रक्रिया से शांतिपूर्वक, सच्चाई की विजय हुई, इसको तो मान लेना चाहिए। क्यों नहीं मानते हो? मैं सार भारत में जनता का अभिनंदन करता हूं और कांग्रेस समेत सारा विरोधियों को भी मैं अभिनंदन करता हूं, विशेषकर कांग्रेस के सारा मुख्य लोगों को मैं अभिनंदन करता हूं। क्यों करता हूं? सर, आपने हमारा बहुत सर्वोपकार किया है। सर, भगवान की इस ड्रामा में अगर हीरो होगा तो विलेन भी चाहिए। विलेन नहीं होगा तो हीरो का महिमा कैसे प्रकट होगा? सर, भगवान श्री राम ने जब जंगल को गया वनवास के उपरांत, वो वापिस आया और माँ कैकेयी के पास गया, प्रणाम किया। माँ कैकेयी ने पश्चाताप पूर्वक बताया, अरे राम, तू मुझे माँ कहकर पुकारता है? कहले, क्यों माँ? मैं तो कौशल्या माता के पास बाद में जाऊंगा, पहले तो आपको आया। कहले, माँ डाक 14 साल तक मैंने सुना नहीं। कहले, क्यों? भरत माँ नहीं देखते? नहीं नहीं, भरत माँ पुकारते नहीं। पूछे, भरत क्यों? अरे भरत तो मुझे राक्षसी, वागुनी, नागुनी बोलता है। कहले, भरत ये क्या है, माताजी को अपमान? कहले, देखो भाई, नागुनी, वागुनी, राक्षसी वो बाकी लोगों को खा जाते हैं, लेकिन अपना बेटा को नहीं खाते हैं। तो पति को भी खा गया, बेटा को भी। तो ऐसा बकवास मत करो, माफी मांगो। भरत ने माँ का चरण पकड़ लिया और कैकेयी माता आलिंगन कर लिया, आनंदा सुरा गया। कहले, देखो भरत, 14 साल तुमने माता को प्रताड़ित किया, लेकिन मातृत्व की कैसा वात्सल्य निर्जरणी भती है, देखो तुमको गदगद होकर के आलिंगन कर लिया, माफी मांगो। फिर राम ने पुकारा, पूछा, माँ मेरे को क्यों माता बोलने का अधिकार नहीं? आ बोले, नहीं नहीं, तुम्हारा तो अधिकार है राम, किंतु कैकेयी का नहीं है। कहले, क्यों? कहले, मैंने तुमको कितना कष्ट दिया। उन्होंने बोला, नहीं माता, तुम तो ईश्वर प्रेरित हो, तुमने अगर मेरे को प्रताड़ित नहीं करते, वन में नहीं भेजते, तो राम को कौन जान सकता था? राम तो अयोध्या के छोटा सा राज्य में राजा होकर मर जाता, लेकिन आज दिगंत विस्तारी, हिमालय से कुमारिका तक, कटक से कटक तक, सौराष्ट्र से गंगा सागर तक, सिंधु से ब्रह्मपुत्र तक, राम का जो महिमा मर्यादा पुरुषोत्तम रूप में फैला है, ये माँ तुम्हारी कृपा से हुई, इसलिए बनवा आपके कारण हमारा बहुत उपकार है। इसलिए गोस्वामी तुलसीदास पहले संत और असंत दुजन को, दुष्ट और साधु को वंदना करते, बंदौ संत असज्जन चरना, दुख प्रद उभय बीच कछु बरना, बिछुरत एक प्राण हरि ले ही, मिलत एक दुख दारुण देही। वो कहते हैं, मैं संत और असंत, साधु और शैतान दोनों को वंदना करता हूं, क्योंकि दोनों में एक साम्य है। क्या साम्य है? दोनों ही दुखप्रद है। सज्जन का विच्छेद दुखप्रद है और दुर्जन का मिलन ही दुखप्रद है, दोनों में समान है। सर, अब तो मैं निवेदन करता हूं कि जनादेश को विनम्रता पूर्वक मानने की सभ्य आचरण सीखना चाहिए। धन्यवाद देता हूं संविधान निर्माताओं को, चाहे डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर हो, राजेंद्र प्रसाद हो, सरदार वल्लभ भाई पटेल हो, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद हो। ये नेहरू का नाम भी लेता हूं, नो प्रॉब्लम। सर लिया, वे तो थे, हम भी है। आज कई लोग उनकी अवहेलना करके इंस्टीट्यूशन को तोड़ने का काम करते हैं। मुझे नेहरू से कोई अनटचेबिलिटी नहीं है। सर, इन मोर देन 7 decades ऑफ इंडियाज इंडिपेंडेंस, इट वॉज द कांग्रेस पार्टी विच वॉज इन पावर फॉर 55 years। सर, स्टिल दे ब्लेम अस,
पांच वर्षों में अस्थिर हो गए, अपेक्षा करना चाहिए. व्हाट इज इट्स ट्रैक रिकॉर्ड सर, इमरजेंसी में क्या क्या किया था इसको तो याद करना चाहिए सर. किन किन को जेल में पुराया था, किन किन का अत्याचार किया था, कैसे भारत की गणतंत्र का तोड़ मरोड़ किया था, संविधान का अपमान किया था, डेमोक्रेसी का हत्या किया था, सत्य का कंट्रोल किया था, ये भूल गए हैं आप लोग. व्हाट इज इट्स ट्रैक रिकॉर्ड इमरजेंसी में किसने सिखा दंगा करवाया था, सिखों का हत्या किसने करवाया था सर, रिजर्व बैंक को गवर्नर को किसने हटाया था सर, इलेक्शन कमीशन पर किसने सवाल उठाया था सर, ईवीएम मशीन को कौन दोषी ठहराया था, तीन तीन प्रदेश में ईवीएम मशीन के द्वारा कुर्सी पर आने के बाद जब हारने के मौका आ जाती है तब ईवीएम को दोषी ठहराते हैं, ये क्या न्याय है सर. इसी ईवीएम के प्रति तो कृतज्ञता प्रकट करो, किसने तुमको तीन प्रदेशों में कुर्सी पर बिठाया सर. सर इस मैंडेट को किसी का अधिकार नहीं है छीनने का हड़पने का, जनता ने मैंडेट दिया और डिबेट्स एंड डिस्कशन करने का अधिकार दिया, लेकिन तोड़ मोड़ करने का नहीं है सर. जनता का इतना अपमान करने का अधिकार किसको है क्या. देखो इस देश में संतों का, बाबा रामदेव का, भारतीय परंपरा का, कृष्ण का अपमान करने का फल तो पहुंचता है सर. अपोजिशन लीडर भी नहीं बन पाए, 15-20 दल बैठ करके अपोजिशन भी नहीं बन. अगर मैं निवेदन करता हूं सर, थोड़ा सा समझो, इंट्रोस्पेक्ट करो सर. हमारे स्मृति दीदी ने क्या किया, अब केरल में राहत मिला, भगाई भगाई केरल में राहत मिली सर. अब तो सोचो, नम्रता दिखाओ सर, आत्मशोधन करो, पश्चाताप करो, मोदी से माफी मांग लेना चाहिए सर. हो सकता है जनता का रोष आपको इतना दूर तक भेज दिया, अगर हो सकता है सर, सर जनता अगले बार आपको शांत होकर के विरोधी दल का मान्यता दे सकती है. मान्य सदस्य सर, सर प्लीज सर, जनता आपको प्लीज, मान्य सदस्य प्लीज दोबारा प्लीज, आपको अपनी बात कहने का मौका मिले, शांत हो जाइए. रिकॉर्ड में जाएगा, केवल मान्य सदस्य का रिकॉर्ड में जाएगा. मान्य सदस्य प्लीज, आपको अपनी बात कहने का मौका मिलेगा सदन में, आपको अपनी बात कहने का मौका मिलेगा. प्लीज मान्य सदस्य, प्लीज मान्य सदस्य, प्लीज प्लीज मान्य सदस्य, प्लीज प्लीज मान्य सदस्य, प्लीज मान्य सदस्य, प्लीज मान्य सदस्य, मान्य सदस्य, मान्य सदस्य. सर आज मैंने हमारी सरकार की कार्यशैली देखिए, ये गरीबों के लिए समर्पित है सर. एल पी जी गैस यूपीए रूल में सपना था गरीबों के लिए, आज देश में सर, आज देश में 98% टॉयलेट बनी है सर. इलेक्ट्रिसिटी 100% विलेज को गया है, 2.5 करोड़ घरों को मुफ्त बिजली का कनेक्शन हो गया है सर. जनधन योजना में 1.5 साल में 34 करोड़ का अकाउंट ओपन हो गया है सर. प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी ने तो बोलते थे कि 15% पैसा जनता के पास पहुंचता है, 85% चला जाता है सर. क्यों? इसलिए डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम हुआ नरेंद्र मोदी ने किया. वो तो बोलते थे इसको बंद करने का श्रेय नरेंद्र मोदी जी को जाता है सर. आज लोगों को पेंशन योजना सर, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, अटल पेंशन योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना सर, इसके द्वारा करोड़ों सैकड़ों योजना के द्वारा आज गरीब लोग डायरेक्ट बेनिफिट पाते हैं. क्या इसलिए आपको आनंद नहीं आता है? बिचौलियों की छुट्टी करो सर. सर मुद्रा योजना 14.50 करोड़ लोन सैंक्शन हुआ है, 50 करोड़ गरीबों के लिए आयुष्मान भारत द्वारा मुफ्त इलाज बनता है सर. मुझे दुख है ये जो 50 करोड़ गरीब लोग उनको पैसा मिलेगा, ये उड़ीसा का नहीं मिलेगा, बंगाल का नहीं मिलेगा सर. मैं पूछना चाहता हूं क्यों उनको नहीं मिलता है? अमार सोनार बंगलार भाई बोनेरा कि ये अधिकार पावे ना, क्यानो तो क्रोध, क्यानो को आतो आक्रोश. राष्ट्र पैसा नरेंद्र मोदी देते हैं लेकिन अमार सोनार बंगलार भाई बोनेरा इसको पावे सर. इस विषय में विचार करना चाहिए. स्वामी विवेकानंदर भूमि, सुधीराम बोसर भूमि सर, श्री अरविंदर भूमि, रवि ठाकुर भूमि ते आज ये सामान्य जनर सुविधा मिलते पारछे ना, तई अपनार मने की दुख अच्छे ना
স্যার পোষণে কুপোষণের লাভ স্যার নিউট্রিশন প্রোগ্রাম মিলছে না স্যার আপনাকে দুঃখ আছে না গরিব স্যার এক দশমলব পাঁচ কোড় ঘর কাজ নির্মাণ এসা কই নয় স্যার 2022 তক সব লোকো কো ঘর সব লোকো কো বিজলি সব লোকো জমিন ইতনা বড়া সপনা কো সাকার করনে কে লিয়ে ক্যা হাম হাত নহীঁ মিলায়েঙ্গে কিষানোঁ কি সালানা 6000 রুপিও কা মানধন স্ট্রিক্ট ডিসিশন অফ ফিক্সিং মিনিমাম সাপোর্ট প্রাইস এট 1.5% অফ দি 1.5 টাইমস অফ দি কস্ট অফ প্রোডাকশন ফর 22 ক্রপস সেজ ইজ নট এ গ্রেট অ্যাচিভমেন্ট চার দশক সে লম্বিত ডিমান্ড কো পূর্ণ কিয়া 10% সাথ গরিব লোক ইমানদারি সে গরিব লোকোঁ কো রিজার্ভ ক্যাটেগরি কা না হো কুছ লাভ নহীঁ মিলতা থা ये बहुत डिमांड था लेकिन नरेंद्र मोदी ने हिम्मत दिखाया और विदाउट डिस्टर्बिंग द एग्जिस्टिंग प्रोविजन ऑफ रिजर्वेशन 10% उन्होंने एनहेंस किया सर इसके लिए उनको अभिनंदन नहीं करना चाहिए क्या वीकर सेक्शन के लिए उन्होंने किया इन 2014 ओनली 59 विलेज पंचायत इन द कंट्री हैड डिजिटल कनेक्टिविटी टुडे 1,16,000 विलेज पंचायत आर कनेक्टेड विथ ऑप्टिकल फाइबर and about 40,000 village panchayats have been provided with Wi-Fi hotspots. Sir, rail car trace renewal, truck renewal hua, 1.5 guna bada. Solar power 2.6 gigawatt to 25 gigawatt hua. Airport 65 to 101 hua. Sir, iske liye to Narendra Modi ji ko abhinandan karna chahiye. Sir, shahariyan tak ki maa ganga ki swachhata. Sir, saalo saal, sekado saal tak ganga ke prati jo avahelna hua, ye bharat ki jeevan rekha hai. सर ये भारत की जीवन रेखा गंगा माता उनको अपमानित किया जाता है और ये नष्ट हो जाता था सर इसको बचाया कौन ने सर भगीरथ की तपस्या की धारा से स्वर्ग से निकली गंगा हिमाद्री होकर के आज वह प्रशस्त भूमि को शीतलता स्निग्धता पवित्रता प्रदान करते हुए सागर तक बहती है कहीं कल कल छल छल निनाद में कहीं भीम कांत गर्जन में सारा राष्ट्र को समृद्ध करती आई लेकिन उसको हमने नष्ट कर दिया सर भगीरथ ने तो गंगा को लाया था गंगा को पुनर्जीवन प्रदान किया नरेंद्र मोदी ने नमामि गंगे प्रोजेक्ट में सर देवी सुरेश्वरी भगवती गंगे त्रिभुवन तारिणी तरल तरंगे शंकर मौली विहारिणी विमले ममोती रास्तंग तब कद कमले सर ये श्लोक भगवत पाद आद्य शंकराचार्य ने बोला था लेकिन ये गंगा सर गंगा को पुनरुद्धार करने का श्रेय नरेंद्र मोदी को जाएगा आप क्या इसमें आनंदित नहीं होते सर जेलसी इज ए डबल एज ब्लड इफ इट कैनॉट हर्ट योर एनिमी इट विल कम बैक एंड हर्ट योर सेल्फ हमने ऐसे कार्य किए हैं कि आज हम 50% वोट की पार्टी बन गई कई लोग महागठबंधन की बात करते हैं महा भी नहीं गठबंधन भी नहीं तेल और पानी का मिलावट जैसा बेकार हो जाता है ऐसा ही हुआ तेल तेल नहीं रहता पानी पानी नहीं रहता किस नीति पे गठबंधन सिर्फ मोदी के विरोध से कोई सैद्धांतिक गठबंधन नहीं है जो काल खड़गा लेकर के परस्पर के खिलाफ बोलते थे लड़ाई करते थे आज ये बैठ गए गठबंधन में ये नहीं चालू हुआ सर क्योंकि मिलावटी चीज चालू नहीं होता जो शुद्ध है जो सुभाषित है जो अच्छा स्वाद के है वही व्यक्ति है और नरेंद्र मोदी ने ये प्रस्तुत कर दिया है देश के लोग सर ये देश महाराणा प्रताप की देश है पृथ्वीराज चौहान की छत्रपति शिवाजी की और राणा प्रताप की भगत सिंह की खुदीराम बोस की दिनेश गुप्त की महात्मा गांधी की भगवान बुद्ध की देश है सर देश को तोड़ मरोड़ करने का किसका अधिकार नहीं है सर लाल बहादुर शास्त्री ने एक बार क्या किया देश में जब खाद्य संकट था पाकिस्तान के साथ युद्ध लगने वाला था अमेरिका ने धमकी दिया लाल बहादुर शास्त्री ने पुरुषार्थ प्रकट करे उसी जमाने में विपरीत परिस्थिति में देशवासियों को निवेदन किया कि एक वक्त अपने भूखा रहो उपवास करो सारा देश से लाखों लोग उपवास करते आए हैं सर नरेंद्र मोदी जी ने भी देशवासियों को पुकारा कि गरीबों को गैस देने के लिए गरीबों को स्मोक चूल्हा से मुक्त करने के लिए मां बहनों को उद्धार करने के लिए आओ हमारा गैस सब्सिडी छोड़ दे और देशों में करोड़ों लोग इसका रिस्पॉन्स किया सर ये क्यों हुआ इतना हिम्मत कभी किसी ने जुटाया था क्यों हुआ अपील का परिणाम क्यों हुआ क्योंकि ये साक्षात मूर्तिमान त्याग का आदर्श है सर इसलिए ही हुआ है भाषण से नहीं होता है व्यक्तित्व से प्रभाव आता है सर An average politician looks in the term of an election. A statesman looks in the term of a generation. And a nation builder looks in the term of a millennium. And Narendra Modi belongs to this rarest category of becoming a nation builder. Sir, Narendra Modi ka ahwan ka pratyuttar janta ne diya hai.
Sir, our development story can be successful if the unity and integrity of our nation remains uncompromised. We know that violence and terror continue to threaten and destabilize our nation. And our turbulent neighbor has been fomenting such forces. Sir, very sorry. Some of our leaders, some of our intelligentsia spoke in the form of this, in the support of these terrorists. We must deal with these elements firmly. We are proud that our government has displayed a steely resolve to take terrorism head on and to eliminate it right from its sources. Sir, the gripping reply to the Pulwama attack through the airstrike was a reflection of the political will not to be cowed down by terrorist acts, but to go for the jugular and tackle it at its genesis. The swiftness in which we could secure the release of the Indian wing commander captured by Pakistan was indicative of the growing strength of India under Prime Minister. Have you ever dreamt of such an incident in your rule? Sir, Abhinandan ki baat to batata hu. Sir, Abhinandan ki baat batata hu. Jab Abhinandan Pakistan mitti mein maar kha raha tha, Bharat Mata ki jai kar raha tha, aap log kya sochte the main nahi janta hu. Lekin Pradhan Mantri ji ne Pakistan Pradhan Mantri ko bataya, turant chhod kar ke jao. Unhone bola aao aalochana karenge. Pradhan Mantri ne koi charcha nahi, turant chhodo nahi to Pakistan ka चिन्हों को विश्व मानचित्र से हटा दिया जाएगा. तुरंत उनका आकर के छोड़ दिया. सर, ये भारत का विजय नहीं है, ये प्रधानमंत्री का क्रेडिट नहीं है. सर, तीन तीन बार म्यांमार में और पाकिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक, एयर स्ट्राइक करके प्रधानमंत्री ने जो दम दिखाया, जो पुरुषार्थ दिखाया, ये प्रत्येक भारतीय को गर्वित करता है, सिर्फ आप लोगों को छोड़ करके. सर, क्यों दुखी होते हैं? सर, the valor, the strength, the might, the majesty of Mother India has increased million times under the able leadership of Pradhan Mantri. क्यों बाबा, आपको क्या दुख है? भारत का विजय में आप दुखी होते हैं क्या? प्रमाण मांगते हैं कुछ लोग. मैं पूछता हूँ, पिताजी को पिता बोलने के लिए क्या माताजी से डीएनए टेस्ट रिपोर्ट हम लेते हैं? सर, सर, मैं पूछना चाहता हूँ, हमारे जवानों के पुरुषार्थ पर, पराक्रम पर, वीरता पर, बलिदान पर हम संकट प्रकट करते हैं, शंका प्रकाश करते हैं, ये कैसा देश प्रेम है? आश्चर्य हो जाता हूँ, संपूर्ण विश्व आश्चर्य चाहता है कि भारत का ऐसा दिग्गज नेता अपना जवानों के पुरुषार्थ पर सवाल उठाते हैं. सर, रातों रात, दिन दिन अनिद्रा रह करके सीमांत में खरा वर्षा शीत बर्फ में अपना जीवन का न्यौछावर करने वाले इन वीर जवानों को तो कृतज्ञता प्रकट करना चाहिए. सर, एक जवान मैं जानता हूँ, घर को आया था, शादी हो गया, दो महीना छुट्टी में आया था, लेकिन तत्काल उनको नोटिस आया, कल शादी हुआ, पति पत्नी का मिलन नहीं हुआ, तुरंत नोटिस आया, चलो सीमांत पर. जवान के सामने पत्नी आकर बोली, प्रिय आप कैसे जाएंगे? बोला, प्रिय आप मेरा प्रिया हो, लेकिन भारत माता मेरा प्रियतमा है, मैं जाता हूँ, विजय प्राप्त करके तुरंत वापिस आऊंगा. वापिस नहीं आया सर, वहां पर निधन हो गया, देश मातृ का चरण में उनका जीवन समर्पित हो गया, नहीं आ पाया, छोटा सा बहन हमारा विधवा हो गया. सर, इन लोगों के लिए हमारा कोई दायित्व तो नहीं है, जिम्मेदारी नहीं है? इस पर भी सवाल उठाएंगे, क्या ये देश को गर्वित करता है? सर, नहीं नहीं, गुस्से में नहीं. सर, ये टुकड़ों टुकड़ों ज्ञान का धर्म है क्या? भारत को टुकड़ा टुकड़ा करने तक हमारा जंग जारी रहेगा. पाकिस्तान जिंदाबाद, अफजल गुरु जिंदाबाद, हमें शर्मिंदा है कि अफजल तेरा कातिल जिंदा है, ये कहने वाला लोगों का कि इस देश में रहने का अधिकार है, उनको सपोर्ट करने वाला लोगों. सर, कौन इनको सपोर्ट करता है? इंट्रोस्पेक्ट करो. सर, जिनको हमारा प्रिय भारत की पावन भूमि में प्यार नहीं है, जिनको भारत की आजादी और अखंडता स्वीकार नहीं है, जिनको भारत की वंदे मातरम स्वीकार नहीं है, क्या उनको भारत में रहने का अधिकार है? सर, देश का करदाताओं की अर्थ का श्राद्ध करते हुए विदेश में रहने वाले एक नेता हमारे एक बार कहते थे कि हमारा न कोई राष्ट्र है, हमारा न कोई संस्कृति है, हमारे न कोई देश है, हमारा उमा देश है, हमारा राष्ट्र संघ है, जैसे कि अमेरिका में राष्ट्र संघ है, ऐसा वो कल्पना करते थे, और हमारा मिली जुली संस्कृति. भारत की परंपरा के बारे में उनको कोई नहीं है ज्ञान. ये प्रधानमंत्री बने थे, लेकिन भारत की परंपरा, उनको भी कई इंटेलिजेंस सपोर्ट किया है, कई राजनेता सपोर्ट किया है. मैं साफ साफ कहता हूं कि हमारा एक देश है. हिमालया समारव्य यावदिन्दु सरोवरम तंगदेव निर्मितम देशम हिन्दुस्तानम प्रचक्षते उत्तरम यत् समुद्रस्य हिमाद्रे सैव दक्षिणम वर्षं तद् भारतं नाम भारती यत्र संतति. इस भूमि में जन्म होने के लिए सार देवताओं ने भी तपस्या किया है. ये पावन भूमि जिसके बारे में वेद कहते हैं, माता भूमि ही पुत्र हम पृथिव्या. भगवान श्री रामचंद्र लंका का स्वर्णिम सिंहासन को छोड़ करके
लक्ष्मण और विभीषण को बताया मुझे ये स्वर्ण सिंहासन नहीं चाहिए, उन्होंने निवेदन किया था यहां शासन करो, लंका को छोड़ करके बताया अपि स्वर्णमयी लंका नमे लक्ष्मण रोचते जननी जन्म भूमि से स्वर्गादपि गरियति। सर भगवत्पाद आचार्य शंकराचार्य ने इस भूमि का वंदन करते हुए बोले प्रातः स्मरामि शुभदांग वरदांग वरेण्यम सिंदूरमि धौत चरणम सुधियाम शरण्यम। स्वामी विवेकानंद बोले थे आगामी 50 साल तक छोड़ दो बाकी सब देवताओं को, भारत माता हमारा जीता जागता राष्ट्र देवता है, भारत माता पशुबलि नहीं चाहती है नरबलि चाहती है, सहस्त्र युवक बलि दे दो और उनके आह्वान पर लाखों नवयुवक युवाएं आकर के फांसी की फंदा को चुमा, वंदे मातरम के पंचाक्षरी मंत्र चार के भारत गगन को प्रकंपित करते हुए फांसी का फंदा को चुंबन किया अथवा ब्रिटिश वाहिनी के साथ लड़ करके अपने को खंडित कर दिया। चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, खुदीराम, दिनेश गुप्त, विनय बोस, राम प्रसाद बिस्मिल्ला, प्रीति लता देवी, स्वर्ण लता देवी, अशफाक उल्ला खां, बागा जतीन सारे समर्पित कर दिए। मुझे दया आती है आपका ये कमेंट पर, मुझे दया आती है माने सदस्य में बहुत सारे सदस्य आपको मालूम है, इतिहास पढ़ो इतिहास पढ़ो इतिहास पढ़ो, तब बीजेपी अस्तित्व में नहीं आया, मान्य सदस्य सहिष्णु हो जाते हैं, केवल मान्य सदस्य के अलावा कोई रिपोर्ट भी नहीं आएगा। मान्य सदस्य आपका असहिष्णुता वास्तविक दयाजनक है लज्जाजनक है। सर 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 मुझे दया आती है, ये क्या बोलते हैं नहीं जानते, देश की क्रांतिकारियों का महिमा बखान सुनते भी असहिष्णु हो जाते हैं। सर तब तक क्रांतिकारी थे लेकिन आज बंगाल की भूमि में संत्रासवादी निकले जो गणतंत्र को हत्या करने वाले। सर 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 मैं कहना चाहता हूं सर, स्वामी राम माने सदस्य माने स्वामी राम सिंह तो बोले मैं हूँ भारत माता, माने सदस्य सोता हूँ माता सो जाती, माने सदस्य चलता हूँ माता, माने सदस्य मैं जागृत होने से माता जागृत होता है और हिमालय मेरा मुकुट है, कन्याकुमारी मेरा चरण द्वय, सौराष्ट्र गंगा सागर मेरा प्रसारित भुज द्वय। सर श्री अरविंद बोले बेटे बेटे मत बोले माने भारत माता न केवल मृत्तिका का विस्तार है, भारत माता महाकाली महालक्ष्मी महा सरस्वती माहेश्वरी स्वरूपिणी माने सदस्य भारत माता उनका चरण बलिदान करो कि आपको अपने बात करने का मौका मिले नहीं, बल्कि हृदय की सोच से भारत माता का प्लीज माने बेटे प्लीज माने वंदे मातरम प्लीज माने बेटे प्लीज माने बेटे जाते हैं प्लीज माने बेटे प्लीज तो सब प्राण धारिणी कमला कमल दल विहारिणी वाणी विद्यादायिनी नमामि त्वां नमामि कमलाम अमलाम अतुलाम मातरम वंदे मातरम। सर और रवि ठाकुर बोलते हैं यही भारतेर महामानवेर सागर तीरे। सर यही भारत माता का वंदना जब करोड़ों देशवासी बोलते हैं, भारत माता की जय वंदे मातरम, भारत माता के हृदय कैसा गदगद हो उठता है इसका कल्पना करने चाहिए करना। सर सर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की छवि कितना बदली है, कांग्रेस भाइयों को विशेषकर मैं कहना चाहता हूं, आजकल कुछ लोग बोलते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कितना फ्लाइट में खर्च किया विदेश जाने से। सर मैं सबको बोलना चाहता हूं कि माने सदस्य प्लीज माने सर माने सदस्य प्लीज क्या साइकिल से जाते थे, माने सदस्य प्लीज आपको भी मौका मिलेगा माने सदस्य, इसलिए सर इसके रूल में हम माने सदस्य देता था माने सबकी देता था बांग्लादेश माने सदस्य म्यांमार श्रीलंका माने सदस्य चाइना सारा जो स्थिति कैसा बदल गया आज पूरा भारत माने सदस्य संपूर्ण विश्व में समर्थन करता है और एक घर क्या हो गए जो वो असहाय हो गए, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री भी शांति की कथावार्ता करने के लिए व्याकुल हो रहे हैं, नरेंद्र मोदी पराक्रम से इसको साबित कर दिया और भारत माता का पराक्रम ज्यादा। सर मैं जानता हूं मैं बंगाल के चुनाव के प्रचार में गया था, एक संतोष से मिला, उन्होंने मुझे बताया कि देखो भाई तुम्हारा नाम क्या है, मैंने बोला प्रताप षडंगी, तो मुझे आलिंगन किया और बोला 20 साल पहले मैं तुम्हारे साथ भाषण दिया था 3 सभा में, बोला कि देखो भाई हमने रात को 2 घंटा मठों का सारा संत बैठ करके जाप करते भारत माता को रक्षा करो नरेंद्र मोदी को दोबारा प्रधानमंत्री बनाओ, देश का कैसा विश्वास है सर समझो। सर मैं कहना चाहता हूं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारा कैसा सम्मान हुआ, आपको क्या गर्व नहीं होता है। सर मैं कल पार्लियामेंट से एक रिकॉर्ड निकाला,
सर प्रधानमंत्री ने कल मैं लिख करके दिया इतना अवार्ड मिला उनको सर देखिए कभी कल्पना कही कर सकते थे आप इसमें भारत का गौरव बढ़ा नहीं सर पीएम सऊदी अरब से हाईएस्ट सिविलियन ऑनर किंग अब्दुल अजीज सर हमारा पीएम को मिला नहीं भारत माता को मिला पीएम उनका घर नहीं जाएंगे भारत माता का क्रेडिट बढ़ाए सर हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड फ्रॉम बैठे बैठे नहीं सर प्रधानमंत्री जी को मिला सर यूएई ऑनर पीएम नरेंद्र मोदी विथ जायद मेडल सर प्रधानमंत्री को मिला सर हमारा देश को मिला है भारत माता के सम्मान ही सर इसलिए तो गर्व करो फर्स्ट एवर फिलिप कोल्टर प्रेसिडेंशियल अवार्ड प्रेजेंटेड टू पीएम सर प्राइम मिनिस्टर मोदी कन्फर्ड ऑन सियोल पीस प्राइज सर माननीय सदस्य प्लीज माननीय सदस्य आपको मौका मिलेगा माननीय सदस्य सर रजमंडी जी नहीं माननीय सदस्य अवार्ड प्रधानमंत्री जी को मिला और भारत माता को सम्मानित किया सारा विश्व ने सर प्राइम मिनिस्टर कन्फर्ड विथ ग्रैंड कोलर ऑफ द स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन सर पीएम प्रेजेंटेड विथ अमीर अमनुल्ला खान अवार्ड अफगानिस्तान हाईएस्ट सिविलियन ऑनर सर ए लिस्ट ऑफ मेजर अवार्ड कन्फर्ड अपन अवर प्राइम मिनिस्टर 9 अवार्ड एंड एन अवार्ड फ्रॉम द यूएनओ सर इज इट नॉट ए प्राइड फॉर इंडिया एज एन इंडियन बी इरेस्पेक्टिव ऑफ योर पार्टी अफिलिएशन आर यू नॉट फीलिंग प्राउड ऑफ गर्व नहीं आता है गर्व नहीं महसूस करते हो सर सर प्रधानमंत्री ने 5 साल पहले राष्ट्रसंघ में एक प्रतिवेदन किया था कि विश्व योग दिवस के रूप में जून 21 को पालन किया जाए सर कोई सवाल नहीं उठाया कोई कम्युनल सवाल नहीं उठाया सारा विश्व पटल पर आनंद में सार से सबने स्वीकार किया लगभग 190 देश में इसको मान लिया सर मान लिया नहीं पालन भी करते हैं 50-50 लगभग मुस्लिम देश भी है सर आज बहुत सारे यूनिवर्सिटी में सारे विश्व में योग एक पाठ्यक्रम के रूप में आया सर भारत का आध्यात्मिक नेतृत्व को संपूर्ण विश्व स्वीकार कर लिया जो विवेकानंद ने प्रोफेसराइज किया था और एक नरेंद्र ने इसका प्रोफेसराइज किया था और एक नरेंद्र के समय में ये फलवती हुआ सर इसका गर्व आपको नहीं होता है सर हम क्या इतना खिन्न हो गए कि हमारा देश का गर्व से भी हम शामिल नहीं हो पाएंगे कितना पीड़ादायक जीवन सर इसको सर सर आओ सर इकट्ठे होकर के देश के गर्व को मनाएंगे साथ ही साथ माननीय सदस्य प्लीज सर माननीय सदस्य सर नवीकरण माननीय सदस्य मैं कहना चाहता हूँ माननीय सदस्य प्रधानमंत्री माननीय सदस्य एक माननीय सदस्य माननीय सदस्य प्लीज माननीय सदस्य प्लीज को प्रोत्साहित दिया जाए माननीय सदस्य बहुत माननीय सदस्य लेकिन साथ इस साथ भारत बाकी देशों को भी मदद कर सके और नवीकरण आपको आपकी बात कहने का मौका मिलेगा बन सके इंटरनेशनल सोलर अलायंस लॉन्च किया कंट्रीज हैव साइंड आईएसएफ फ्रेमवर्क एग्रीमेंट इंडिया सोड ग्लोबल स्टेटमेंट इन क्लाइमेट चेंज माननीय सदस्य वर्ल्ड इज लुकिंग अप टू इंडिया लीडरशिप आज लाखों करोड़ मूल भारतीय नागरिक जो विश्व में किधर भी काम करते हैं वो अगर अपना पासपोर्ट दिखाते हैं तो उन्हें बड़ी इज्जत मिलती है क्यों जानते हैं सार भारत के रहने वाले मूल भारतीय निवासी आज विश्व में जहां भी हो अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं मोदी जी की सरकार ने किसी भी भारतीय के ऊपर जब भी किसी भी तरह की आंच आई तो उनको संरक्षण दिया और उसकी चिंता की ऑपरेशन राहत के तहत यमन में 6710 लोगों को निकाला गया 4748 भारतीय और 1962 विदेशी नागरिकों को शामिल थे सर मैं पूछना चाहता हूँ माननीय सदस्य आपको भी अभिव्यक्ति अपनी बात कहने की माननीय सदस्य आपने क्या किया आपने बोल दिया हमारा कोई जिम्मेदारी नहीं है कुवैत से उद्धार करना आपका दायित्व माननीय सदस्य सब नियम प्रक्रिया से सर उनके मंत्रियों ने अधिकारियों ने हाथ उठा दिया कि उसकी मुसीबत हमारी नहीं है कुवैत का हो सकता है कि उन लोगों ने हमारी नागरिकता छोड़ दी और भारत में नहीं बल्कि सिर्फ कुवैत में ही काम करने हैं सर लेकिन वो हमारे भारत के भाई बहन थे और उनका मूल हम सब के बीच में से ही निकले पर ऐसा एक मौका नहीं माननीय सदस्य के शासन में जब किसी देश की किसी एक व्यक्ति के ऊपर भी प्लीज माननीय सदस्य नो हाँ चाहिए नो तो हमारी 24 घंटे एक करके पीछे नहीं छोड़े सर अब गवर्नमेंट एजेंडे और ट्यूसर इन एन एरा अब हार्मोनियस एंड कोलाबरेटिव सेंटर स्टेट रिलेशनशिप इन ट्यून विद द गवर्नमेंट आइडिया ऑफ कोऑपरेटिव फेडरलिज्म The 14th Finance Commission came out with the novel scheme of devolution of funds between the center and the state. It is a firm belief of this government that
center and state are all partners in the task of nation building. We are not competitors but equal stakeholders in the progress story of our nation. However, there are still some political leaders who believe ideological difference are an apt ground for non-cooperation, even at the cost of great loss to the day-to-day life of the common citizen. I can't understand why our brothers and sisters in West Bengal should suffer due to political stubbornness of their leaders is not implementing central programs like Ayushman Bharat and others. Still, we look for all. We will work 24/7 in service of all sections. Our goal is to serve our people and make India a great nation. Sir, our leader. Sir, आपको बहुत हैरान होता है. ओखा ने तो राम राम निषिद्ध हो गया. भारत माता की जय निषिद्ध हो गया. प्लीज मानस सदस्य. सर की अपराध करे छिलेन. ओखा ने राम नाम के केनो निषिद्ध करे दिले. ए तो असहिष्णुता केनो. भारत माता की जय को केनो निषिद्ध करे दिले. प्रतिदिन गणतंत्र मान्य सदस्य दादा एक तो बसे जान. मान्य सदस्य प्लीज. सर प्लीज मान्य सदस्य आतंकवाद करे. प्लीज मान्य सदस्य देख लीजिए. प्लीज मान्य सदस्य प्लीज मान्य सदस्य प्लीज सर प्लीज मान्य सदस्य सियाल हो गए छे. प्लीज सर बोलून दीदी कथा जाने ये लोग सर प्रतिदिन लोग रिपोर्ट मिल जाएगा मान्य सदस्य के संख्या में. मान्य सदस्य तो नीते हबे. मान्य सर सरकार के दायित्व नीते हबे. अपना स्थानटा बार बार बदले जाछे. जैसे यात्रा पार्टी स्टेजे जखन आज के कल के रोल बदले जाते. कभी राणा प्रताप कभी शिवाजी तो अपना रोल का बदले जाते. कभी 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 दुष्कर्मियों के खिलाफ बोलते हैं. कभी सपोर्ट करते हैं वोट के लिए. सर हमें बोलते चाहिए अपना रोल टाके पहले स्थिर कर दिन. सर एक हमें एक गप नाम के मालूम आज एक कहानी. हमें निरपेक्ष मानुष. আমি নিরপেক্ষ মানুষ. এক একদিন মানের সদস্য আপনার নিরপেক্ষ মানুষ. আপনারা নিরপেক্ষ মানুষ বলছে. আপ আসন কি তরফ বলে মানের সদস্য একটা নিরপেক্ষ. আপ আসন কি তরফ বলে একটা নিরপেক্ষ মানুষ. মানের সদস্য প্লিজ মাসওয়ারি প্লিজ মানের সদস্য আপ আসন কে বলিয়ে একটা ট্রেনে বলছেন যে মানের সদস্য প্লিজ একটা ডাকাতি হচ্ছে. প্লিজ কাটা যাচ্ছে একটা মানের সদস্য বলছেন যে আমি নিরপেক্ষ মানুষ. আমি কিছুতেই প্রতিকার করবো না কিছুতেই বলবো না আমি দেখে থাকবো আমি নিরপেক্ষ মানুষ. তখনই একটা উনি বললেন আমি তো নিরপেক্ষ মানুষ. তোমার অন্যায়ের কোনোদিন প্রতিকার কর না. ডাকাতি তো পুরো স্কোপ দিয়া তুমি আমার পকেট কেন কাটছো. তাহলে চলো তোমার পকেট কেটে নেবো. ঠিক আছে পকেট নিয়ে যাও মাসওয়ারি টিকিট করবো আর পয়সা নিবো না. টিফিনে খাদ্য নিয়ে আসবো. তাই আসিল. লেকিন একদিন তার খাদ্য ছড়ালো আর তার আখি দুটা খুলে নিল. উনি চোখ দুটা কেন নিয়ে যাচ্ছে আমি দেখবো কি পরে রাইটার্স বিল্ডিং এ কাজ করি আমি সেক্রেটারি. উনি বললেন দেখো ভাই তুমি কাজ করো না করো তোমার চোখ দিয়ে নিয়ে যাবো. ঠিক আছে হ্যান্ডিক্যাপ কোটায় চাকরি মিলে যাবে থেকে রাখবে. তারপরে উনি কে করলেন উনকা কিডনি কাটতে আসলেন আর একদিন. আরে তুমি নিরপেক্ষ অন্যায়ের কোনোদিন প্রতিকার করি না. ভীষ্ম পিতামহ বললেন তোমাকে কিডনি দুটো দিতে হবে এটা জ্যাদা দাম মিলবে. তাই যিন লোকনে অন্যায়ের প্রতিবাদ করছে না একে সহন করছে তাদের অবশ্য হবে. স্যার আবার দেখুন স্যার এসি নেতৃত্ববালি সরকার হমনে দি আব হম 5 সাল আর পরিশ্রম করেন. মাননীয় প্রধানমন্ত্রী জি মোদি কি নেতৃত্ব মে হম এক সাফ ইমানদার নির্ণায়ক নিডর আর গরিবোঁ কো সমর্পিত সংবেদনশীল সুদৃঢ় সক্ষম সরকার বিকাশশীল কর্মঠ সরকার হম দেঙ্গে. आप इसमें सहायता करिए. अगर नहीं करेंगे तो जनता क्या करेगी आपको भली भांति मालूम है. मैं फिर से आपको कहता हूं ये वैदिक ऋषियों से लेकर ऋषि दयानंद तक भगवान बुद्ध से लेकर मैं नहीं पढ़ता हूं वैदिक ऋषियों से लेकर ऋषि दयानंद तक भगवान बुद्ध से लेकर नागसेन तक श्री चैतन्य देव से लेकर चंद्रधर तक महाराणा प्रताप से लेकर प्रताप आदित्य तक छत्रपति शिवाजी से लेकर छत्रसाल तक समर्थ स्वामी रामदास से लेकर रामकृष्ण विवेकानंद तक श्री अश्वघोष अश्वपति से लेकर श्री अरविंद तक हमारा समस्त ऋषि मुनि दार्शनिक योद्धा राष्ट्र नायक तत्ववेत्ता सब भारत माता क्या है. और इस भारत की कणकण भूमि यज्ञ भूमि है. और इस भारत की कणकण भूमि यज्ञ भूमि है. हमारा भाषा अलग हो सकती है लेकिन भाव एक. रचना अलग हो सकती है लेकिन भाषा एक. हमारा मार्ग भिन्न हो सकता है लेकिन लक्ष्य एक. साधन भिन्न हो सकता है लेकिन साध्य एक.
हमारा रीति भिन्न हो सकता है, संस्कृति एक और ये भारतीय संस्कृति का जय जयकार होने वाला है नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में। जो इनको विरोध करेगा वो हिमालय से अपना माथा को ठोकर करके जैसा वैसे ही होगा। और मैं भी ये कहता हूँ, आपको आश्वस्त करता हूँ, इस मार्ग में हम चलेंगे, आपके साथ भी प्यार रखेंगे, लेकिन जो भारत माता का विरोध करेगा, अगर कोई दुष्ट ग्रह शनि ग्रह आ जाएगा हमारा मार्ग में, प्रयत्न की साणित कृपा ने उसको नष्ट निर्मूल हम कर देंगे और ये बर्बाद हो जाएगा, भारत माता की जय जयकार होगा। सर, मैं फिर से माननीय राष्ट्रपति जी का अभिवादन करता हूँ। देश के मंगल की कामना के साथ, मोदी जी के नेतृत्व में विश्वास के साथ और जनता का सहयोग के साथ मैं अपना वाणी को विराम देने से पहले हमारे मित्रों को कहता हूँ, विनम्रता पूर्वक इस देश की धरोहर को समझो, हमारा गौरवपूर्ण सांस्कृतिक उत्तराधिकार को समझो। हम सब कम्युनिस्ट हो, कांग्रेस हो, बीजेपी हो, बीजेडी हो या कोई भी पार्टी का हो, टीएमसी हो, हम सब भारत माता की संतान, हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, भारत माता की संतान। और भारत माता आज हमें प्रतीक्षा करता है, हम एक गलती किया था इसलिए देश का विभाजन हुआ, फिर दोबारा गलती नहीं करेंगे। इस बार जनता ये देश को बर्बाद करने के लिए कभी अनुमति नहीं देगी, कभी हमें बर्दाश्त नहीं करेगा। और टुकड़ों टुकड़ों गैंग को तो देशवासी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। आज इस देश के पुरुष सिंह नरेंद्र मोदी जी के साथ पूरा देश है, भारत माता है, भगवान की करुणा है। आप सब हाथ मिलकर के देश को आगे बढ़ाएंगे।